ताजा घडामोडींसाठी स्वाानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल वर क्लिक करा. उलाहस नगरच्या मध्यवर्ती पोलीस ठाण्यासमोर गोरक्षकाकडून आमरण उपोषन करण्यात आले आहे. पोलीस प्रशासन गोमास्वीकरी करणाऱ्यांवर कारवाई करण्यास दिरंगाई करते असा आरोप यावेळी करण्यात आलाय. दोन जानेवारी रोजी रात्री उशिरा गोमास्वीकरी करणाऱ्या लोकांवर कारवाई मध्यवर्ती पोलीस ठाण्यात होत असताना एडवोकेट रितेश जवा पुलिस धक्के बाहर का जय श्री राम मैं एडवोकेट रितेश जयकिशन आज तीन तारीख को तीन फेब्रवरी दो हजार पच्चीस को सुबह दस बजे से सेंट्रल से पुलिस चौकी के बाहर हम सब एंशन पे बैठे है हमारा विषय ये है कि गौरक्षा गौरक्षा के लिए हम सब गौरक्षक काम करते हैं जबकि यह काम पुलिस का है फिर भी हम गौरक्षक अपनी जिम्मेदारी समझ के गौ सेवा के लिए हम लोग काम करते हैं उसके बाद भी पुलिस प्रशासन असफल है हम लोग को साथ देने में यहाँ यह कह सकते हैं कि पुलिस प्रशासन असफल है कार्रवाई करने में क्योंकि हम सब इतनी मेहनत करने के बाद गौरक्षा के लिए काम करने के बाद भी पुलिस वाले केस तो लेते हैं पर उसके बाद हम लोग को डायरेक्ट इग्नोर करते है। बोलते हैं बोलते हमारे हदि में नहीं लाने का या जो भी है ऐसी कई सारी बातें जो विषय अभी विस्तार में मैं पब्लिकली नहीं बोल सकता हूँ पर इन शॉर्ट यही कहना है कि गौरक्षकों को प्रताड़ित किया जाता है गौरक्षा के मुद्दे पे और पुलिस प्रशासन से यही मांग है मेरी सीपी साहब से मांग है कि आप जब तक लिखित आश्वासन नहीं देंगे कि गौरक्षा के लिए उचित कार्रवाई की जाएगी और पुलिस वालों का पूर्ण सहयोग रहेगा गौर आ, गौरक्षा के लिए कार्रवाई करने में और गौरक्षकों को प्रताड़ित नहीं किया जाएगा तब तलक यह अनशन हम लोग अमरण पोषण जारी रहेंगे रखेंगे एग्जैक्टली uh, exactly, uh, पिछले महीने जनवरी दो तारीख को अशोक सम्राट नगर में हम लोग को खबर मिली कि गौ मास बिक रहा है उस पर हम लोग कार्रवाई करने के लिए uh, मेरे मित्र है गौरक्षक है मनोज गौर जी वो सुबह आए थे यहाँ पे सेंट्रल में इनकी हदी में आता है उनको सुबह से लेकर रात कर दिया कार्रवाई करने में पहले तो ये बात है प्रोसेस के लिए ठीक है उन्होंने किया अच्छी बात है मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि कार्रवाई तो किया कम से कम पर उसके बाद वही दिन रात को साढ़े ग्यारह बजे मुझे यहाँ के लोगों ने धक्के दे के बाहर निकाला है विदाउट एनी रीज़न क्योंकि हम लोगों ने गौरक्षा के लिए आए और जान पूछ कर कोई ना कोई कारण लेके हम लोग को मुझे धक्के दे के पर्सनली बाहर निकाला जबकि मैंने कुछ किया नहीं इसके लिए सेम मैंने आर टी आई भी डाला है लेटर भी डाला है मेल भी किया है सी पी ऑफिस डी सी पी ए पी जो पूरा चेन है वरिष्ठों का सबके पास मैंने मेल किया है मेरी यही मांग है कि ये दुर्व्यवहार गौरक्षकों के साथ नहीं चलेगा गौरक्षा के लिए हम गौरक्षक किधर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे आप एक तरफा कार्रवाई करेंगे ये हम लोग को सहन नहीं होगा कभी भी ये लिखित आश्वासन चाहिए कि आगे से ऐसा दुर्व्यवहार कभी भी नहीं होगा और जिन्होंने अपमान किया है मेरा उनके ऊपर जो कार्रवाई होनी चाहिए वो करें सीनियर जो भी है डीसीपी साहब एसीपी साहब या सीपी साहब और एक माफीनामा भी होना चाहिए कि उन्होंने हमारी अपमान किया उसके लिए सायंकाळच्या सुमारास सहायक पोलीस आयुक्त अमूल कोळी व वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक शंकर अवताडे यांनी उपोषणाला बसलेल्या गोरक्षकाच्या समस्या जाणून घेतल्या व गोमास विक्रेत्यांवर कडक कारवाई केली जाईल असं आश्वासन दिल्यानंतर उपोषण सोडलं वकील रितेश जयस्वाणी यांच्याबरोबर झालेला गैरवर्तणूक प्रकरणी सखोल तपासणी करून कारवाई केली जाईल असंही आश्वासन देण्यात आलंय आज या ठिकाणी जे उपोषणाला बसले होते रितेश जेस्वाणी आणि काही गोरक्षक त्यांची मागणी अशी होती की जे काही गोवंश तस्करीबद्दल तक्रार येतात त्याच्यावर तात्काळ कारवाई करण्यात यावी आणि त्याचबरोबर गोरक्षकांना पोलीस स्टेशनला चांगली वागणूक देण्यात यावी त्यांच्याशी चांगल्या पद हो पद्धतीनं व्यवहार करण्यात यावा ही त्यांची मागणी होती आणि त्याप त्याबद्दल आम्ही त्यांच्याशी चर्चा केली त्यांनी जेव्हा जेव्हा इन्फॉर्मेशन दिलेली आहे यापूर्वी किंवा इथून पुढे देतील त्याच्यावर तात्काळ पोलीस स्टेशनमार्फत यापूर्वी कारवाई करण्यात आलेली आहे आणि याच्यापुढे देखील करण्यात येणार आहे यापूर्वी त्यांनी दिलेल्या इन्फॉर्मेशनवर आपण एकूण सहा गुन्हे दाखल केलेले आहेत दोन हजार चोवीसमध्ये चार गुन्हे आहेत दोन हजार पंचवीसमध्ये दोन गुन्हे दाखल केलेले आहेत त्याचबरोबर त्यांच्याशी केल्याबद्दल जी काही त्यांची तक्रार आहे त्या तक्रारीची योग्य ती चौकशी करून जे काही दोषी लोक असतील त्यांच्यावर पुढे त्याप्रमाणे कारवाई करण्यात येईल निखिल चव्हाण स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा